हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बर्डकेयर चैनल। मैं हूं आपका दोस्त वसीम। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे हाथ में एक फैलो कार्ड डबल राउंड का एक पीस पड़ा हुआ है, पकड़ा हुआ मैंने, जिसको आप देख रहे हैं। इसका एक राउंड ये है और एक राउंड पीछे है। ये डबल राउंड का पीस है। इसके साथ देखें आप कि इसकी ना चोंच चेक करें आप कि इसकी चोंच काफ़ी बड़ी हो चुकी है, नीचे वाली चोंच भी बड़ी हो चुकी है और ऊपर वाली चोंच भी काफ़ी बड़ी हो चुकी है। आज हम आपको बर्ड की चोंच काटना सिखाएंगे कि अगर बर्ड की चोंच बढ़ जाए आपकी तो आपने उसको किस तरह काटना है और उसके लिए क्या चीज़ चाहिए, जो आपको दिखाते हैं। ये देखें, ये नील कटर है। ये नील कटर वही नील कटर है जो हम जिससे अपने नाखून काटते हैं। इससे हम आज आप इस फैलो के पीस की चोंच, जो बड़ी हुई चोंच नज़र आ रही है आपको, वो काटना सिखाएंगे कैसे काटी जाती है चोंच। और क्योंकि बर्ड काफ़ी वीक हो चुका है, क्योंकि इसकी चोंच काफ़ी बड़ी हो चुकी है। नीचे वाली चोंच देखें इस तरह से बाहर आ चुकी है, ऊपर वाली चोंच दूसरी साइड भी जा चुकी है। ये खाना पीना से कम किया हुआ है, जिसकी वजह से काफ़ी ये वीक हो चुका है। आज मैंने इसको देखा तो मैंने कहा क्यों ना आज जो वीडियो बनाई जाए वो इसी टॉपिक पे बनाई जाए कि उसकी चोंच कैसे काटते हैं हम, और आपको दिखाते हैं कि चोंच काटने के बाद ये किस तरह की शक्ल को बन जाती है। होप सो आपको आज की वीडियो अच्छी लगेगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों से शेयर करें। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसको ऊपर वाली चोंच पे इसकी काफ़ी खुश्की आई हुई है, और खुश्की के लिए क्या करेंगे, किस तरह इसकी खुश्की ख़त्म करेंगे, और जो इसको अभी हम इसकी चोंच काटेंगे और खुश्की ख़त्म करेंगे तो आपको दिखाते हैं कि इसकी चोंच पे ना ये प्रॉपर वाइट काट पा रहा है, ना ये खाना खा पा रहा है। तो अभी इसको काटते हैं। बड़े प्यार से काटनी है चोंच आपने। इस पेयर ने मेरे पास बड़ी अच्छी ब्रीड भी की थी, हालांकि इस नेक्स्ट को था पहले। आप चोंच देखें काफ़ी बेहतर हो चुकी है, और इसको भी छोड़ते हैं केज में, फिर दिखाते हैं आपको।